أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أعزكم بِوَاهِدًا أن تقوموا لله مسنا وفراد ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي أَزَابٍ شديد قل ما سالتكم من اجر فهو لكم ان اجري الا على الله وهو على كل شيء شهيد قل ان ربي يقذف بالحق علام الغيوب قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يؤيد قل إن دللت فإنما أدل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان شاء الله اج کا موضوع बड़ा अहम मौजू है ख़ास तौर पर जिस ज़माने में हम रहते हैं जो साइंस का ज़माना है नई नई ईजादा का ज़माना है मालूम का ज़माना है देखिए हमारे इल्म के तीन बड़े ज़रा हैं तीन बड़े ज़रिए हैं हमारे इल्म के एक है हमारा मुशाह कि जिस चीज़ को हम अपने जो हमारे यानी सेंसेस हैं सिक सेंसेस हमारे उनके ज़रिए से चीज़ों को हम महसूस करते हैं देखते हैं सुनते हैं उस मुशाहे में जो चीज़ें आती हैं वो एक दायरा है हमारी मालूम का हमारे इल्म का इसे हम कहते हैं मुशाहदे की दुनिया इसके बाद एक दूसरी दुनिया है जिसे हम कहते हैं इम्कान की दुनिया कि जो हमारी अकल है साइंस है कि जो मुशाहे की बुनियाद तो सोचती है कि अच्छा ये है और ये हो सकता है तो इसका मतलब है ये भी हो सकता है तो इसे कहते हैं इमकान की दुनिया तो ये हमारे मुशाहे से ज़रा आगे बढ़ कर है तो पहली मुशाहे की दुनिया दूसरी इम्कान की दुनिया साइंस कि जिसमें इंसान अपनी अकल को इस्तेमाल करता है और टू प्लस टू को फ़ोर बनाता है नई नई चीज़ों के बारे में सोचता है उनको ईजाद करता है अच्छा साइंस किसी भी नई चीज़ को ईजाद नहीं करती है साइंस तो जो चीज़ें मौजूद हैं उन असूलों को दरियात करती है और उसकी बुनियाद पर एक नई चीज़ हमारे सामने लेकर आ जाती है हमारे इल्म की एक तीसरी दुनिया है और वो है गैब का इल्म। उस गैब के इल्म के लिए ये ज़रूरी है कि अल्लाह सुबहाना तैाल ने यहाँ इंसानों के लिए नबियों को भेजा ना आपका मुशाह उस इल्म तक पहुँच सकता है ना आपकी साइंस उस इल्म तक पहुँच सकती है वह बिल्कुल दूसरी दुनिया है और इसको मैं जरा तफसील के साथ ये सूरह सबा की जो आयात मैंने आपके सामने तलावत की है ये पूरा एक सीक्वेंस है और इस सीक्वेंस को याद रखें मुशाहे की दुनिया बिल्कुल हर आदमी अपने मुशाहे के जरिए से चीज़ों को देखता है एक साइंस की दुनिया बिल्कुल है मौजूद है अब ये जो गैब की दुनिया है इसके लिए जो सबसे लाजमी शर्त है वो ये है कि आपको किसी पर भरोसा और ट्रस्ट करना होगा उसके लिए आप अपनी ड्यू डिलीजन करें तहक़ीक करें मालूम करें कि ये जो अल्लाह के नबी अपने आप को कह रहे हैं ये वाक़ता अल्लाह के नबी हैं या नहीं लेकिन आप अपनी ड्यू डिलीजेंस की बुनियाद पर जब इस नतीजे पर पहुँच जाएँ कि अल्लाह के नबी हैं तो फिर नो क्वेश्चन विल बी आस्ड ये नहीं पूछा जाएगा अच्छा ये कैसे होगा अच्छा इसकी हिमत क्या है अच्छा मुझे समझाएं ये मेरी अकल में बात नहीं आ रही है मेरा दिल इसको नहीं मानता है मेरा जो मुशाह है वो इसके ख़िलाफ़ है साइंस जो मुझसे कह रही है वो इस... मैंने कहा ना ये तो बिल्कुल एक वो दुनिया है ना जहाँ मुशाहिदे की की दुनिया पहुँच सकती है ना इम्कान की दुनिया पहुँच सकती है ये सूरह सभा की जो आयत मैंने आपके सामने पढ़ी है इसमें अल्लाह ताला ने हमें क्राइटेरिया बताया कि वो आदमी जो ये कहता है कि मैं अल्लाह का नबी हूँ उसके नबी होने के लिए तुम ये पैमाने इख्तियार करो ड्यू डिलीजेंस के तो तुम्हें खुद पता चल जाएगा कि जो बात कहने वाला है वो वाकयतन अल्लाह का भेजा हुआ नबी है तो देखें कितने खूबसूरत अंदाज में अल्लाह सुबहाना तला ने सारी चीज को कहा अल्लाह ने पहले फरमाया कुल आईजुक बिवाहिदा अन तकूम लाही मसना व फुरदा सुमा तफक ए नबी तुम इनसे ये कहो मैं तुमसे सिर्फ एक बात कहता हूं अकेले अकेले या आपस में दो मिलकर किसी कोने में बैठ जाओ और तफक्कुर करो सोचो किन चीजों पर जो भी आगे आ रही हैं कि ये मत सुनो कि वो ही सेड शी सेड किसने ने क्या कहा है अपनी अकल को इस्तेमाल करो अल्लाह ने इंसान को जो सबसे कीमती चीज़ दी है जिसका इंसान को अल्लाह के यहाँ जवाब देना होगा वो उसकी अकल है कि उसको अपनी अकल का अल्लाह के यहाँ जवाब देना होगा तो अल्लाह सुबहान तआला हमें उसी चीज़ की दावत दे रहे हैं कि तुम जमघटे में नहीं ज़रा अकेले बैठ के या दो बैठ जाओ साथ और ज़रा गौर करो इन चीज़ों पर कि जो मैं तुम्हें बताने वाला हूँ अल्लाह सुबहान तआला तो ये पहली चीज अल्लाह सुबहान तआला हमारी अकल को मुखातिब करके फरमाते हैं मा भी साहिब कुम मिन जिन्ना तुम्हारा क्या ख्याल है कि ये जो आदमी अपने आप को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का नबी कहता है क्या इस पर किसी जिन्नात का असर है इज ही अ मैड मैन इज ही इनसेन तुम्हें कोई पागल आदमी लगता है ये तुम्हें कोई दीवाना लगता है जरा अक्ल से काम लो अच्छा उसकी फिर अल्लाह सुबहान इसको और खोला है बात को कि ये हो ही नहीं सकता कि जो आदमी तुमसे आगे जो बातें आ रही है कह रहा है कि इस पर जिन्नात का असर हो या ही इज़ ए मैड मैन उसकी वजह क्या है अल्लाह सुबहान देखें ना नबी करीम वसल्लम यही उनसे कहते थे कि चालीस साल की मेरी जिंदगी है तुम्हारे दरमियान अच्छा इंसान का बड़ा अजीब मामला है कि चालीस साल तक किसी ने कोई एतराज़ नहीं किया सभी कहते थे आप अमीन हैं आप तो सादक हैं यानी हर आदमी लेकिन जहाँ आपने नबूत का दावा किया लोगों ने उस पर एतराज़ शुरू कर दिया कि नहीं ये तो ये है ये तो साहिर शहर का अन पर असर है ये तो अल्लाह के रसूल कुरान भी इसकी गवाही देता है उनको बार बार सल्लम याद दिलाते हैं कि मेरी चालीस साल की ज़िंदगी तुम्हारे दरमियान है कि तुमने मुझे हमेशा सही बात अमीन और साद पाया है तो मेरी चालीस साल की ज़िंदगी पर गौर करो और फिर ये ज़रा इस आयत पर गौर करो क्या मेरे ऊपर जन्नात का असर है जो बातें मैं तुम्हें बताता हूँ क्या वो कोई ऐसा आदमी कि जो पागल हो जो दीवाना हो जो अपने सेंसेस में ना हो क्या ऐसी बातें वो फर्क करेगा दूसरा क्राइटेरियाला अल्ला तबारा अल्लाह सुबहाना ने इसी बात को मज़ीद खोलते वक्त फरमाया कि अल्लाह सुबहाना वाली ने यानी जो बात इनसे आगे बात कही जा रही है कि देखो पहली बात तो जरा गौर करो इस बात के ऊपर इन हुआ इल्ला नज़ीरुल लकुम बदई अजाब इन शदीद ये नबी तुमसे कह कह रहा है ये नबी तुमसे ये नहीं कह रहा है कि तुम मुझे लागे खाना खिलाओ ये नबी तुमसे ये नहीं कह रहा है कि चढ़ावे करो मेरे पास आकर ये नबी तुमसे ये नहीं कह रहा है कि तुम अपनी जायदाद मेरे नाम कर दो ये नबी तुमसे ये नहीं कह रहा है कि मेरे बच्चों को कोई अच्छी जॉब दिला दो ये नबी तुमसे दुनिया के हवाले से कोई तकाजा नहीं कर रहा ये तो सिर्फ तुम्हें खबर दे रहा है उस अजाब शदीद की उस बड़े जलजले की ये तो तुम्हें सोते से उठाने की बात कर रहा है यानी ये तो तुम्हें तुम्हारे भले की बात कर रहा है वो तूफान जो आने वाला है ये पहले से आकर तुम्हें उसकी इतला दे रहा है कि ये तूफान आने वाला है इंतजाम कर लो जाग जाओ गफलत से उठ जाओ तो ये तो तुम्हारे भले की बात कर रहा है यानी इसमें कोई ऐसी बात अगर वो कर रहा होता आगे जो अल्लाह तआला इसी को मैं आगे बात अगली बात से मिला लूं, कुल कुल मा सा मिन अजरिन मिन अजर अगर मैंने तुमसे कोई अजर मांगा है इस बात का जो मैं तुमसे कहता हूँ उजरत मैंने तुमसे मांगी है तो वो उजरत तुम रखो मुझे तुमसे कोई अजर नहीं चाहिए इन अजरिया इल्ला अल्लाह मेरा अजर तो अल्लाह के सामने यानी ये आदमी जो बे लॉस है बे गरज है जिसका जाति कोई एजेंडा नहीं है जिसका जाति कोई मुफाद नहीं है और इसकी जिंदगी खुली किताब की तरह तुम्हारे सामने है ये अपने घर में किस तरह से रहता है ये लोगों के साथ किस तरह मामला करता है ये सारी जिंदगी एक खुली किताब है तुम्हारे सामने कि ये तुम्हें एक बड़े दिन की खबर देने वाला और उसके नतीजे में ये तुमसे कुछ नहीं मांग रहा ये तुमसे कुछ नहीं चाहता बल्कि वो ये कहता है कि अगर तुम्हें यह गलत फहमी है कि मैंने तुमसे कोई तकाजा किया है कुछ मांगा है तो वो तुम रखो इसलिए कि मेरा अजर तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास है देखें ये जो क्राइटेरिया है ना जो नंबर दो चीज़ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ये हकीक़त में इंसान के इखलास की सबसे बड़ी निशानी होती है हारून रशीद मक्का गया एक मरतबा अपनी खिलाफत के ज़माने में तो उसने अपने मुशीरों को कहा कि मुझे जो है वो तुम मिलाओ जो यहाँ के यानी बड़े बड़े दरवेश हैं और बड़े बड़े हैं और बड़े बड़े Allah के पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं बखुदा हारून रशीद एक लंबी फहरिस्त है कि जिसके पास जिनके पास जिसके लिए उनको लेके गए बड़े बड़े नाम हैं उनके अंदर लेकिन हारून रशीद ने जिसको भी ऑफर की कि मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? 99% परसेंट लोगों ने अपनी कोई ना कोई जरूरत हारून रशीद के सामने पेश की सिवाय एक शख्स क्या यानी हारून रशीद जब बाहर निकला तो उसने कहा कि देखो ये जो शख्स है मैं इसको तलाश कर रहा था कि इसने अपनी कोई ज़रूरत मेरे बाकी सब ने आखिर में कह ही दिया कि वो हमारे मुरीदों को कुछ चीज़ की ज़रूरत है वो हमारे यहाँ है ना हमारे मदरसे की तामीर के लिए ज़रा एक इमारत की ज़रूरत है जो हमारे पाकिस्तान की सियासतदान करते हैं कि हम तो पैसे नहीं लेते भाई वो तो हम तो बच्चे जो मदरसे के हैं उनके लिए पैसे लेते हैं हम हर एक ने अपनी अपनी कोई जरूरत ज़रूरत पेश की ये जो बेलौसी है ये जो बेगर्जी है कि इंसान अपने पेट पर पत्थर बांधने के लिए तैयार है इंसान जब दूसरों को भूख की दावत देता है कि तुम भूखे रहो तो उसके अपने घर के अंदर फाका हो रहा है यानी यह जो कैफियत है वो जो इकबाल के शेर तो मुझे पूरा याद नहीं है लेकिन उसने कहा कि मेरे घर तो चिराग भी नहीं है दिया जलाने के लिए नहीं और पीर साहब के यहाँ जो है वो जो है वो चिराग हुआ, हुआ हुआ है यानी ये वो वाली कैफियत नहीं है कि मेरे यहाँ तो दिया भी नहीं है तेल का और पीर साहब के घर जो है वो चिरागा हुआ हुआ है तो ये तजाद नहीं है यह अल्लाह के रसूल सल्म की जो ज़िंदगी का सबसे अहम अल्लाह के हर नबी ने ये बात कही अल्लाह के हर नबी ने यह बात की कि हमें तुमसे कोई अजर नहीं चाहिए तो पहली चीज़ कि तुम अपनी अक्ल लड़ाओ अल्लाह के रसूल की जिंदगी देखो यकीन दिलाने के लिए कि ये अल्लाह के रसूल हैं दूसरी बात ये कि तुम ये देखो कि ये तुम्हें खबर क्या दे रहे हैं खबर जो है वो इस बात को ज़ाहिर करेगी कि वाक़ता ये तुम्हारे लिए मुखलिस आदमी है मिसाल के तौर तो पर शाहिद भाई मेरे पास आए शाहिद भाई कहेंगे यार डॉक्टर साहब कल जो है ना वो बहुत तूफान आने वाला है और आपकी क्लिनिक में जो ऐसी चीज़ें हैं कि जो कीमती हैं आप ऐसा करें उनको सेव कर लें तो मैं यानी और वाक़ता बाद में मैं मालूम करता हूँ तो मुझे पता चलता है कि वाकैता शाहिद भाई ने जो बात मुझसे कही वो बिल्कुल ठीक थी तो ये जो ख़बर मुझे आकर दे रहे हैं ये मेरे खैर ख्वाह हैं या मेरे बदख्वाह हैं तो ये तो दुनिया की ख़बरें हैं अल्लाह के रसूल तो हमें वो ख़बर दे रहे हैं कि जहाँ से इंसान की वापसी नहीं है यहाँ तो क्लिनिक चलो तबाह भी हो गई कल तो परसों इंशाल्लाह आदमी हाथ पैर चला के कुछ और कर लेगा लेकिन वो जिस चीज़ की ख़बर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं वो चीज़ तो दोबारा होने वाली नहीं है अच्छा फिर इसमें एक और चीज़ यानी अल्लाह सुबहाना तला यहाँ पर रखते हैं नबी पाक भी कहते हैं कि देखो मैं जो तुम्हें मालूम देता हूँ इनमें से मैं इस बात का यानी वो नहीं हूँ मुखलफ़ कि ये मेरी अपनी दी हुई मालूम हैं ये जो ख़बर तुम्हें मैं दे रहा हूँ आखिरत की वही की बहसीत इंसान के मुझे तुमसे ज़्यादा कोई इल्म नहीं है लेकिन मुझे इल्म इस वजह से है कि बिल हक अल्लामुल अब कि जो तुम्हें मैं खबर दे रहा हूँ ये मेरे रब ने दी है वो रब कौन है वो रब है अल्लामूब कि जिसे इल्म है सारी गैब की चीजों का यानी अल्लाह के रसूल जो खबर देने वाले हैं यहाँ अल्लाह ने ये दलील भी लोगों के सामने पेश की कि ये तुम्हें बता रहे हैं कि यह खबरें मैं अपने तौर पर नहीं दे रहा हूं या मैं ये शो करूं कि जी ये तो यानी अल्लाह के रसोल वसल्लम की जिंदगी के बारे में एक बात में कल पढ़ रहा था, था कि पूरी जिंदगी में आपने कभी यानी ये जेस्चर नहीं दिया लोगों को कि मैं तुमसे ज्यादा जानता हूँ या देखो मैं जो है इल्म के मामले में यानी तुमसे बहुत बढ़ कर हूँ यानी हमेशा ह्यूमिलिटी हम्बलनेस आजिज़ी अच्छा उसकी एक बड़ी वजह यह है मैं ये साइड का एक थोड़ा सा टॉपिक है लेकिन मैं जिक्र कर दूँ इसका अल्लाह को वही लोग पाते हैं कि जो अपनी ज़िंदगी में आजज़ी और इनकिसारी रखते हैं गुरूर और तकबुर वाले लोग गुरूर और तकबर वाले लोग जो हमेशा हवाओं में रहते हों उनके दिलों में अल्लाह के लिए जगह नहीं बनती अल्लाह के लिए जगह बनाने की सबसे अहम चीज़ यह है कि आप अपने आप को आजिज करते हैं वैसे इबादत का तरीक़ा यही है ना कि अल्लाह आपके सबसे ज़्यादा करीब होता है सजदे में आप क्रिश्चियनिटी का इबादत का तरीक़ा देखें आप जूस की इबादत का, का तरीक़ा देखें कोई अपनी नीज के ऊपर नीचे चला जाएगा कोई और तरीका अख्तियार कर अपने आप को हम्बल करना पड़ेगा आपको आलमीन के सामने तो फिर वो फ्रीक्वेंसी मिलती है जिस फ्रीक्वेंसी के ज़रिए से आप अल्लाह की बात को समझ सकते हैं तो यहाँ पहली बात हमने कहा कि अल्लाह के रसूल रसुलसलम के बारे में जो बात कही और ये बात कह रहे हैं कि ये बात मैं नहीं कह रहा ये अल्लाह ताला अब आप देखें अल्लाह के रसूल ने एक और लोगों को बात कही और ये सच्चा आदमी होने की एक और बहुत बड़ी दलील है नबी करीम जैसे कुरान बयान फरमा रहा है कुरान कहता है कि अल्लाह के रसूल उसे ही कहते हैं कुल इन दलल तो फ इन नमा अदिल अला नफसी देखो अगर जो बात मैं तुमसे कह रहा हूँ ये गलत है और मेरी अपनी गड़ी हुई है तो मैं ये चाहूंगा कि इसका नुकसान मुझी को पहुँचे यही ये, ये चीज़ मुझे हट करे ये चीज मुझे हांट करे ये चीज मुझे तबाह बर्बाद करे जो कुरान में कई जगह आया ना कि लोग कसम खाएं उठा के कि अगर मैं झूठा हूँ तो अल्लाह का अजाब हो मुझे ऊपर उप, मेरे ऊपर तो बड़े सॉफ्ट अंदाज़ में नबी पाक वसल्लम यहां ये यह बात कह रहे हैं कि अगर मैं गलत हूं और मैं अपनी तरफ से ये सारी बातें गढ़ रहा हूं तो आप क्या फरमा रहे हैं आप फरमा रहे हैं कुल इन दलल तो फ इन अला नफसी यानी मेरे ऊपर ही यानी अल्लाह का कहर आए अल्लाह का अजाब आए जो रैत है अल्लाह का अगर मैं झूठा हूं तो ये मेरे ऊपर ही आए लेकिन अगर मैं सच्चा हूँ व इन्हे तू फमा यू ही रबी इ नू समी करीब लेकिन अगर मैं सच्चा हूं तो मैं सच्चा इस वजह से हूं कि मुझे यह खबर देने वाला वही करने वाला अल्लाह रबालमीन है इले रबी इ समी उन करीब के जो बहुत सुनने वाला है और बहुत करीब है समी उन करीब यानी देखिए कितने खूबसूरत अंदाज में इन चार आयतों में अल्लाह आलमीन ने आगे की आयत भी हैं जिनमें अल्लाह तआला ये बात कहते हैं कि काश कि तुम इन्हें उस दिन देख सको काश कि इन्हें तुम उस दिन देख सको कि इनका क्या अजर होगा यानी उस दिन ये जब आएंगे तो ये किस तरह से परेशान फिर रहे होंगे और ये कहेंगे कि हम ईमान लाए तो इनसे कहा जाएगा कि तुम तो ईमान पहले भी नहीं लाए थे अब तो वो ईमान लाने की मंजिल बहुत दूर चली गई जब वो तुम्हारे करीब था तो तुम उस वक्त ईमान नहीं लाए अब तो वो मंजिल वो कदम जो है तुमसे बहुत दूर चला गया अब उसको याद करने का कोई फायदा नहीं है अच्छा यहां मैं एक दो चीजें और आपके साथ रखूं देखिए एक तो ये बात जहन में रखिए कि अल्लाह के नबी जो होते हैं ना वो हमें क्या देते हैं और दुनिया का जो हमारा मुशाहे का और इम्कान का इल्म है वो हमें क्या देता है बाज़त हम लोग ना ये कन्फ्यूज़ हो जाते हैं गटमट करते हैं कि हम इस्लाम से भी ये तकाज़े कर रहे होते हैं कि हमें इसी तरह की चीज़ें दे जिस तरह हमारे मुशाहदे की दुनिया और हमारे इम्कान की दुनिया हमें दे रही है पूरे कुरान को उठा कर देख लें साइंस दीन के ख़िलाफ़ कोई चीज़ नहीं है लेकिन मुशाहिदे की दुनिया और इम्कान की दुनिया आपको ज़िंदगी में एक तरक्की देती है आपका स्टेटस बढ़ाती है आपको दुनिया की सहूलतें फ्राहम करती है आपको दुनिया की ज़िंदगी गुजारने के लिए जो माशी चीज़ें चाहिए टूल्स चाहिए गैजेट्स चाहिए वो चीज़ें फराहम करती है लेकिन जो नबी हैं अल्लाह के वह आपको एक बिल्कुल दूसरी दुनिया से मुतारफ़ करते हैं आज आप देखें साइंस और मुशाहे और इम्कान की दुनिया ने हमें कहाँ पहुँचा दिया लेकिन उस इंसान के बारे में लोगों ने कहा ना चांद पर तो चला गया लेकिन ज़मीन पर चलना भूल गया साइंस ने और हमारे मुशाहदे की दुनिया ने हमारे घरों को बहुत आसाइश हमारी ज़िंदगियों में बहुत लग्जरी लेकिन बहसीत इंसान के हम बिल्कुल ज़मीन के ऊपर आ गए यानी आज अगर आप मुशाह करें और ठंडे दिल के साथ सोचें ये जो कुरान कह रहा है ना अकेले बैठ कर कि साइंस ने मुझे माशी एतबार से मादी एतबार से तो बहुत अच्छा किया लेकिन बहसी इंसान के में नीचे गया यानी आप देखें ना इंसान भाई भाई का गला काट रहा है जिसको जहाँ इस्तेसाल करने का मौका मिलता है वो उसी का इस्तेसाल करता है यानी लोग माँ बाप के साथ क्या रवैया अख्तियार कर रहे हैं लोग फैलो अपने मुस्लिम नॉन मुस्लिम के साथ किस तरह का रवैया बहसीत इंसान के कर रहे हैं आज जो गजा में हो रहा है आज जो अफ्रीका में हो रहा है आज पूरी दुनिया सबको छोड़ दें आज जो हमारे अपने घरों में हो रहा है छोड़ दें गजा को छोड़ दें फ़लस्तीन को छोड़ दें कश्मीर को आज हमारे अपने घरों में जो हो रहा है वो इस बात को रिफ्लेक्ट करता है कि इस दुनिया की जो मुशाहे और इमकान की दुनिया है वो ठीक है वो हमें एक जगह ले जाएगी लेकिन अगर ये दुनिया उस रूहानी गाइडेंस के बगैर होगी तो ये इंसान को अक्सर वेशतर तबाही की तरफ लेकर जाएगी उसके मुकाबले में आप नबियों की दुनिया देखिए नबियों की दुनिया ये है कि उसने दुनिया के एतबार से तो कुछ नहीं दिया कोई आईफोन नहीं दिया कोई सिक्सटी सिक्स इंच का टेलीविजन नहीं दिया कोई चाँद पर नहीं पहुँचाया लेकिन ऐसे इंसान पैदा किए सैयद कुतुब रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात लिखी कि नबी पाक वसल्लम का असल कमाल कुरान नहीं है नबी करीम का असल मौजज़ा कुरान नहीं है नबी करीम का असल मौजज़ा वो सैकड़ों लोग हैं जो चलते फिरते कुरान थे जो चलते फिरते कुरान थे जिनमें से मैं एक मिसाल आपको छोटी सी दू हमने सबने वो सुना है वो वाक़ कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर एक मरतबा मदीना से मक्का जा रहे थे तो रास्ते में वो जो चरवाहा उन्हें मिला वो वाक़ हमने सब ने सुना है लेकिन उसका आखिरी हिस्सा मैं आपको याद दिलाऊँ कि ये तो आम आदमी था जिसका मैं वाक़ आपको सुना रहा हूँ चरवाहा हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने उसे कहा कि ये जो तुम्हारा भीड़ है ये तो मुझे दे दो हम भूखे हैं काट के खा लेंगे वाक़ याद होगा आपको उसने कहा कि नहीं भाई ये मेरा नहीं है ये तो मेरे मैं तो नौकर हूँ ये तो मेरे आका का है तो उसने आका से कहना कि वो भेड़िया आया था उसने भेड़ को खा लिया अब आप मुकालमे को देखें वो कहता है कि चलो ठीक है तुम्हें मैं भेड़ दे देता हूँ तुम खा पी लोगे आखरत का दिन आएगा आखरत के दिन अल्लाह सुबहाना वाला तुम्हें भी खड़ा करेंगे और मुझे भी खड़ा करेंगे और इस भेड़ को भी लेकर आएंगे तो अल्लाह को मैं क्या जवाब दूंगा कि मैंने तुम्हें किस तरह से दी थी उन्होंने कहा बात ठीक है उन्होंने कहा अच्छा चलो ऐसा करो भूख लगी है हम खाना खा रहे हैं आ जाओ बैठो तपती समर का टाइम तपती हुई धूप संगलाख पहाड़ उस चरवाहे को उन्होंने कहा अब्दुल्ला बिन ने, है ताला तो क्या हो हमारे साथ खाना खाओ जो भी हमारे पास है खजूर हैं उसने कहा नहीं मेरा रोज़ा है ये नफली रोज़ा था ये नफली रोज़ा था अल-अब्दुल्ला बिन उमर की चीखें निकल गई उन्होंने कहा इस गर्मी के अंदर तूने रोज़ा रखा हुआ है एक चरवाहा है ये ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिलों में बैठा है ना इस किसी इसकी कोई तरबियत हुई है कहीं तरबियत गाह से गुजरा है उसने अल्लाह के रसूल पर ईमान लाया और जो बात अल्लाह के रसूल ने कही उस पर आमन और सद्दक न कहा तो उसने कहा कि तुमने मैंने कुरान की वो आयत जब सुनी कुलू वशरबु हनीम बिमा असलफ तुम फिल कि अल्लाह कुरान में कह रहा है कि जब हम जन्नत की तरफ जाएंगे तो अल्लाह के फरिश्ते कहेंगे आज तुम खाओ पियो उस अमल के नतीजे में कि जो तुमने उस दुनिया से इस दुनिया के लिए भेजे थे कुलू वशरभु हनीम बिमा असलफ तुम फिल अया खालिया तो मैं वहां भेजूंगा तो वहां पर जाकर मुझे ये हासिल होंगे तो मैं यहां जो दुनिया में कर रहा हूं ये उस दुनिया के लिए वो काम कर रहा हूं जहां अल्लाह फिर मुझसे ये कहेगा क्लू वशरबू हनीम बिमा असलफ तुम फिल्हालिया हजरत अब्दुल्ला बिन उमर की आंखों में आंसू आ गए और उन्हें अल्लाह के रसूल के लिए दुआ की, की। अल्लाह के रसूल रसूलसलम आपने कैसे कैसे इंसान इस दुनिया के अंदर छोड़े हैं कैसे कैसे नफूस आपने दुनिया में पैदा किए हैं कि ये चरवा यानी जो बिल्कुल यानी दुनियावी लिहाज से बिल्कुल एक गिरा पड़ा इंसान है लेकिन आपकी क्रेडिबिलिटी देखें आप इसका मैार देखें और आप इसकी सोच देखें कि कितनी दूर की इसकी सोच है अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूँ अल्लाह सुबहान तै हमें ये तोफ़ी दे कि वल्ला ही कि हम इस क़ुरान को ग़ौर से पढ़ें इस कुरान को समझें और जब हमने एक बात कह दी कि हम अल्लाह के रसूल वसल्लम को अल्लाह का नबी मानते हैं तो फिर हमारा मामला ये होना चाहिए कि हम फिर उसके बाद किसी और चीज़ के बारे में शक न करें इस सुर की जायत है इन जाए थे आमन व रसूल ही जब वो ईमान ले आते हैं अल्लाह पर उसके रसूल के ऊपर तो उसके बाद शक नहीं करते करतेमर यरताबू यानी उसके बाद वो शक से बिल्कुल पाक हो जाए इसलिए कि उन्होंने यकसुई के साथ एक फैसला कर लिया अब नो इफ्स एंड बर्ड्स अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू